हेलो गाइस, आज हमारे पास वीवो एक्स फोल्ड जिसका जब हम अनबॉक्सिंग करेंगे बाद में कर लेते हैं। पहले बहुत अच्छी रैपिंग हुई है, रैपिंग खोल लेते हैं आराम से धीरे धीरे। अंदर फ़ोन देखते हैं, बहुत ही शानदार लुक है, बहुत ही शानदार डिस्प्ले दिख रहा है। फ़ोन को ओपन कर लेते हैं और ये खुल गया। फिर नीचे देख लेते हैं नीचे क्या है। पहले हमको चार्जर मिल जाता है बहुत ही अच्छी क्वालिटी का, वाइट कलर में। 2 टाइप सी पोर्ट है, साथ में हमको एयरपोर्ट्स मिल जाते हैं और साथ में डॉक्यूमेंट मिल जाते हैं जो कि हमको नहीं पढ़ने। साथ में टाइप सी चार्जिंग मिल जाता है जो टाइप सी है। डिस्प्ले बहुत शानदार है। सब्सक्राइब प्लीज़, लाइक।